अस्सलाम वालेकुम, मैं जान वेलकम करता हूँ इलेक्ट्रिकल फंक्शंस यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, 2 टन का विंडो एयर कंडीशनर आपके सामने मौजूद है और इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि जब ये इंस्टॉल था तो वहाँ पर तो ये कूलिंग तो कर रहा था, लेकिन साउंड बहुत ही सारा दे रहा था, बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही थी इसमें। तो अभी हमने इसको ऑन किया है तो आवाज़ कंप्रेसर की तरफ से तो बिल्कुल भी नहीं है और कोई भी चीज़ अटक नहीं रही। हमने तसल्ली से चेक कर लिया है और यहाँ पर जो आवाज़ हमें मिल रही है वो इसकी फ़ैन मोटर की तरफ से मिल रही है। बाकी इसकी रिटर्न और बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं। इसके पाइप यानी कि कूलिंग एकदम फिट कर रहा है, जेन्युइन गैस कंडीशन में है ये। और इसकी जो आवाज़ थी, जो साउंड है, वो इसके फ़ैन से आ रहा है। फ़ैन को हमने देखा, फ़ैन में प्ले भी है बिल्कुल, यानी कि कहीं अटक भी नहीं रहा। बंद करके उसको हिलाकर अच्छे से फ़ैन को घुमाकर देख लिया, कोई इसका पर भी नहीं टूटा हुआ। तो मतलब कि इसका बैरिंग में प्रॉब्लम है। जब वो रनिंग में आता है तो आवाज़ करता है, तो फ़ैन मोटर निकाल कर इसका बैरिंग चेंज करवा लिया जाएगा। अगर इसका हमने खुद ही चेंज किया तो मैं इस पर भी आपको वीडियो दे दूंगा कि कैसे जो है इसकी फ़ैन मोटर इजीली निकाली जाती है और इसके बैरिंग कैसे चेंज किए जाते हैं। छोटी सी वीडियो थी, आई होप आपको पसंद आई होगी।